मैंने देखा तो क्या। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक, मैं भी ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। ये देखें, हम रेसिपी बना रहे हैं चिकन चटखारा। ये हमने चिकन वॉश करके बाउल में डाल लिए, इसमें अब हमने दही डाल दी है। ये पिसा हुआ लहसुन अदरक के, हस्बे ज़ायक़ा नमक और धनिया पुदीना हल्दी, ये हमने डाल के इसमें मिक्स कर दिए है। मिक्स करेंगे इसको हम। ये देखें, कश्मीरी लाल मिर्च, पिसा हुआ धनिया और पिसी हुई मिर्चें, ये भी हमने इसमें डाल दिए। अब इसको मैरिनेट कर रहे हैं ना, नींबू भी डालेंगे इसके अंदर अभी हम। ये देखें, एक हमने नींबू काट के डाल दिया है, मज़ीद एक और डालेंगे, 2 नींबू इसमें जाएंगे। ये देखें, रस वाले नींबू ले लीजिएगा। ये हम मैरिनेट कर रहे हैं इसको। ये देखें, अच्छे से नींबू का रस निकालें। ये देखिए, 2 नींबू का रस हमने निकाल लिया है। अब इसको मिक्स करेंगे। मिक्स करके इसको 1 घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए फ्रिज में रख देंगे हम। 1 घंटे के लिए। 1 घंटे बाद फिर हम आपको मिलते हैं कुछ देर बाद। ये देखें, ऑयल में हमने खड़ा मसाला डाला है, ज़ीरा, प्याज और एक दालचीनी का टुकड़ा और ये काजू डाल दिए। एक तेज़पात का इसमें हम पत्ता डालेंगे। लहसुन अदरक डाला, टमाटर डाला, हरी मिर्ची डाली और काजू डाले और इसको मिक्स किया। और इसको भून लिया है हमने। अब इसको निकाल के हम ब्लेंड करेंगे। बस थोड़ी देर इसको भूनना था, ज़्यादा इसको पकाना नहीं है, बस हल्का फ्राई करके इसको निकाल लेना है। ये देखिए, अब हमने फ्राई कर लिया। अब इसको हम पीसेंगे। अच्छा गाइस, ये इसको निकाल के थोड़ी देर ठंडा करके फिर हम इसको पीसेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो फिर पीसना है। और गाइस, आप लोग सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कुछ भी नहीं कर रहे हैं हमारे चैनल को। ये देखें, मिक्सी में ये देखें दूसरा मसाला तैयार कर रहे हैं। लहसुन अदरक पिसा हुआ, हल्दी, पिसा हुआ धनिया और ये टिक्का मसाला इसमें हमने 2 टीस्पून ले लिया है भर के। गाइस, ये मसाला बनेगा इसका, जो मतलब अपन ये हस्बे ज़ायक़ा नमक है। चिकन फ्राई करके हम इसमें डालेंगे। ये देखें, चिकन को इस तरीके से, ये 1 घंटा हो गया इसको मैरिनेट हुए। हम इसको अब फ्राई करने लगे हैं। देखते रहिए, कहीं जाइएगा नहीं, हमारे साथ बने रहिए। ये देखें, फ्राई हो रही है सारी चिकन, इस तरीके से फ्राई कर लेंगे हम। देखिए, ये देखें गाइस, आप इसको अच्छी तरीके से हम फ्राई कर रहे हैं, अच्छे से ये पकेगी। चिकन हमने डाल दी है सारी। ये मसाला हम बना रहे हैं, ये मसाला भी इसी में ही जाएगा जिसमें हम चिकन मैरिनेट की हुई है वो डालेंगे फ्राई करके। ये देखिए, मसाला डाल दिया हमने ऑयल में। ये देखिए गाइस, अच्छे से भून लिया इसको। ये देखिए, अच्छी तरह से भुन रहा है। ये जो मसाला हमने पीसा था ये भी इसमें जाएगा। ये देखिए, हमारी माशाल्लाह कितनी खूबसूरत, कलरफुल और जायके वाली चिकन फ्राई हो चुकी है, गल चुकी है बिल्कुल। इसको हम पलट लेंगे सबको अच्छी तरीके से। ये देखिए, बस ये फ्राई होने वाली है। 5 से 10 मिनट इसको और देंगे हम पलट के। ये पीछे पलट के ये फ्राई हो जाएंगी ये भी। और फिर हम इसको, जो हमने इसका मतलब सालन बनाया है एक और, वो इसमें हम ये डालेंगे। ये देखें गाइस, ये जो मसाला बचा था वो भी हमने इस मसाले में मिक्स कर दिया है। ये दही है, दही 4 टीस्पून भर के हमने डाल दिए हैं। ज़्यादा दही इस्तेमाल नहीं कीजिएगा वरना खट्टा हो जाएगा सालन।
मज़ा नहीं देगा। तो ये हमने कर लिया है अपना, भून रहे हैं इसको अच्छी तरीके से गाइस। ये अच्छी तरीके से भुन जाएगा। ये तो 5 मिनट बाद आपको दिखाते हैं हम इसके अंदर। ये देखिए माशाल्लाह कितना अच्छा कलर आया। अब ये चिकन इसमें जाएगी। ये देखिए फ्राई की हुई सारी चिकन इसमें चली गई। अब हम इसको 5 से 10 मिनट पका के ये ऊपर ये देखें गाइस, इसमें क्रीम डाल दिए, मक्खन डाल दिया है। 2 टीस्पून भर भर के क्रीम डालिएगा और 2 टीस्पून भर के मक्खन डालिएगा इसमें, और इसको 5 मिनट पकाइएगा। फिर 5 मिनट पकाने के बाद ये देखिए गाइस, हमने कोयले का दम लगा दिए, धुआं निकलता नज़र आ रहा है। ये हम अभी आपको दिखाएंगे कैसे हमने दम लगाया है। ये हीटर पे गैस चला गया है हमारा, तो हीटर पे हमने इसको दम लगाया है। माशाल्लाह से बहुत अच्छा खूबसूरत, खाने में भी जाएगी। फाइनल लुक दिखाते हैं थोड़ी देर बाद आपको। ये देखें गाइस, को हमने दम लगा दिए। बहुत मज़े का और जायके वाला बनाया। अब खाते हैं, टेस्ट करते हैं। दुआओं में याद रखिएगा। नेक्स्ट व्लॉग को मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़। सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर कर लीजिएगा, और ये ज़रूर बना के देखिएगा खाली तो कैसा बना। लाइक सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़ गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दुआ में याद रखिएगा।